एक बार एक किसान था, उसके 2 बेटे थे और उसके पास एक खेत था जिसमें खेती करके वो अपने परिवार को पालता था। और जब किसान बूढ़ा होने लगा और उसके बेटे जवान होने लगे तो उनकी शादी हो गई और वे उस खेत के पीछे लड़ने लगे और एक दूसरे के साथ मार कुटाई करने लगे, मारने लगे, एक दूसरे को लड़ाई करने लगे। तब उसके पिता ने उनको बुलाया कि बेटा चलो मेरे साथ गांव में चलो जहाँ हमारा पुराना घर है। फिर वो चले जाते हैं, दोनों बेटे भी और पिता भी, और उस गांव में जाते हैं तो उस घर को, जो घर था वहाँ पुराना, वो खंडहर हो चुका था और ऐसे ही पड़ा था। तब उसके पिता ने कहा कि बेटा एक दिन मैं और मेरा भाई भी इस घर के पीछे लड़े थे और तुम आज खेत के पीछे लड़ रहे हो और हम इस घर के पीछे लड़े थे, और वो नाराज़ होकर के विदेश चला गया, दूर चला गया और मैं यहाँ अकेला रह गया और मैं यहाँ दूसरी जगह बस गया और उस घर को वहाँ छोड़ दिया और दूसरी जगह मैंने घर बना लिया और रहने लगा। तो मेरे और मेरे भाई का रिश्ता दोनों का आपस में ख़राब हो गया और हम दोनों एक दूसरे से अलग हो गए, जबकि ये घर अभी भी वहीं का वहीं है और इसका अभी ये खंडहर हो चुका है, ख़राब हो चुका है, परंतु वहीं का वहीं है। तो इसी प्रकार बेटा ये खेत भी वहीं का वहीं रह जाएगा। तुम दोनों भाई आपस में मिल के रहो, मिल कर के दोनों भाई खेती करो और आधा आधा खर्चा बांटो। अगर लाख रुपए बनता है तो 50,000 एक के, 50,000 दूसरे के, इस प्रकार दोनों मिल के रहो और अपना घर चलाओ। जब ज़्यादा पैसा हो जाएगा तो तुम नई जायदाद भी बटोर सकते हो। तो इस खेत के पीछे मत लड़ो, ये खेत यहीं का यहीं रह जाएगा और तुम्हारे रिश्ते ख़राब हो जाएंगे। यदि तुम मिल के रहेंगे तो एक दूसरे के काम आएंगे, सुख दुख सबको आते रहते हैं। अगर तुम दोनों मिल के रहेंगे तो एक दूसरे के सुख दुख बांटेंगे और दूसरा व्यक्ति कोई आपके घर में पैर भी नहीं अड़ा सकता, कोई आपके घर में दखलंदाजी नहीं दे सकता जब तुम दोनों भाई एक होंगे तो इसलिए अपने रिश्ते ख़राब मत करो इस ज़मीन के पीछे, घर के पीछे और गाड़ी कोठी बंगले के पीछे। ये सब यहीं के यहीं रह जाने हैं। अपने आप में से मिलकर रहो और इस ज़िंदगी का आनंद लो और खुश रहो और मज़े से इस ज़िंदगी में भगवान की पूजा अर्चना करो और खुश रहो और प्रेम से रहो और मिल के रहो। ये बाकी सब कुछ, ये जो भौतिक वस्तु ये यहीं की यहीं रह जानी है, इसके पीछे एक दूसरे से बुरा मत बनो, अपने रिश्ते ख़राब मत करो। धन्यवाद।